लोगों को एसी के रिमोट पर जो फीचर्स होते हैं वो पता नहीं होते कि कौन से मोड का प्रयोग कब करना चाहिए। जो कूल मोड होता है वो आपको तुरंत ठंडा करता है, गर्मी से राहत देता है, लेकिन इसमें बिल ज्यादा आता है। जो ड्राई मोड होता है वो बरसात के मौसम में और कोस्टल एरिया के लिए होता है, उसमें नमी गायब हो जाती है, बिजली की बचत होती है, लेकिन ज्यादा ठंडा नहीं करता। जो फैन मोड होता है उसमें एसी का कंप्रेसर बंद हो जाता है, बिजली की बचत होती है, लेकिन कमरा ज्यादा ठंडा नहीं करेगा। ऑटो मोड होता है वो दिन में चलाना अच्छा है, रात में चलाना अच्छा नहीं है, क्योंकि कंप्रेसर भारी टेम्परेचर के हिसाब से स्वयं को बंद और चालू करता रहता है। जो स्लीप मोड होता है वो रात में चलाने का फायदा है, दिन में चलाओगे तो बेकार रहेगा, क्योंकि इसमें धीरे धीरे टेम्परेचर बढ़ता जाएगा और बिजली की बचत होती जाएगी। और जो टर्बो मोड होता है वो 2 मिनट में कमरे को चिल्ड कर देगा, लेकिन इसमें बिजली का बिल बहुत ज्यादा आएगा।